ये आवाज का तुम्हें 6-7 साल हो गई है ना? तो पैर में कौन सी जलन आ गई थी? इस पैर में एक में जलन और एक ही में दर्द आता है। हाँ अच्छा, अब हमने तुम्हारी बॉडी कुछ एडजस्ट करिए, थोड़ी और एडजस्ट करेंगे, ठीक है? जब बताना आपको कितना आराम है और कैसे आराम है, ठीक है? ऐसे रखो मेरे ऊपर, मेरे हाथों पर, मेरे हैंडों पर हाँ शांत हो। ठीक, गर्दन ढीली करो एकदम, सांस लो, गर्दन ढीली करो। गर्दन इधर अब इस टाइम आ रहा है? हाँ, जलन भी है और सुन्नापन भी है, दर्द अच्छा, अब भी जलन आ रही है? मैंने आपकी अभी स्पाइन एडजस्टमेंट करी थी जी, तो आपको कैसा लगा था स्पाइन एडजस्टमेंट करने के बाद? ऐसा लगा था जैसे आपको बांधनी है। कुछ निकल के भागा है कमर में, ऐसा लगा था जकड़ी हुई कमर है अब खुली है, जी जी ठीक है ना? आपने यही कहा था कि खोल दी, जैसे ही मैंने एडजस्ट करी थी तो आपने ये बोला। जी तो आपको इससे क्या होगा, आपके वर्टेब्रा सेट होंगे, जो आपकी दिक्कत है वो परेशानी वो खत्म होगी। जी जी आपका बैक में प्रॉब्लम है ना? जी जी बैक में प्रॉब्लम है और गर्दन में भी प्रॉब्लम है, जी जी ठीक है? दोनों पेट चीज़ टांगों में भी। टांगों में भी, ठीक है? ये भी ठीक होगी। एकदम ढीला रखिए, एकदम ढीला, बस एकदम ढीला रखिए, एकदम ढीला रखिए, ठीक है? हाँ बस। ये कंसंट्रेट वाच करना सांस लिए, एकदम ढीला। स्पाइन में से चटर मटर सी आवाज आ रही है? नहीं जी जी आ रही है? जी इन्हें दोनों पैरों में करोड़ समझिए कैसे करनी है। एक मिनट शिवानी, इससे तुम बीमार हो। कुछ हल्कापन लगा बॉडी में, जी जी खुलापन कि आपकी स्पाइन एडजस्टमेंट करिए, अभी और हम ट्रीटमेंट देंगे। तो देखिए, जो भी हमारी वीडियोस देख रहे हो तो आप आ सकते हैं ट्रीटमेंट लेने के लिए, कोई आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। स्पाइन में साइड का सर्वाइकल हो, कोई भी परेशानी हो, आप आ सकते हैं। कोई तकलीफ होती है हमारी ट्रीटमेंट में हल्का फुल्का, तो देखो प्रॉब्लम तो झेलनी पड़ेगी, जब आप इतने सालों से झेल रहे हैं तो वो थोड़ा तो हम ट्रीटमेंट देते हैं, ठीक है? तो कोई दिक्कत नहीं होगी, आप आ सकते हैं इजीली हमारे पास। हमारा और ये सारे एड्रेस हैं, एड्रेस वगैरह आप देख सकते हैं, इजीली आप आ सकते हैं।